हम रेडी हो गए हैं चलने के लिए। ये चुब्बू सिंह है, ये दोस्तों हम लोग फिर से जा रहे हैं एक और ट्रिप पे। आज जा रहे हैं, कल वापस आ जाएंगे। हम लोग जा रहे हैं आज कैंपिंग के लिए। उसके लिए हमने कैंपिंग ग्राउंड बुक किया हुआ है और रास्ते में से हमने टेंट लेंगे हम लोग, वो भी रेंट के लिए बुक किया हुआ है। वहाँ से टेंट लेंगे और फिर हम लोग निकल जाएंगे आगे कैंपिंग ग्राउंड के लिए। वहाँ पे हमें 3 बजे तक पहुँचना है और अभी हम बस जस्ट घर से निकले हैं और अभी टाइम हुआ है 11:30। देखते हैं अब हम कब तक पहुँचते हैं। वहाँ चेक इन का टाइम 3 बजे का है, तो चलिए। और ईशान बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है, पहुंचने वाले हैं। वैसे तो हम ढूंढ रहे हैं अभी रास्ता। ये है कैंप साइट हमारा। यहाँ पे अभी हम अपना टेंट लगाएंगे। आग लग सकती है, पका सकते हो पकपकिया, और टेबल भी है। और ये इतना एरिया हमारा है, इतना एरिया हमारा। अब यहाँ पे हम गाड़ी लगा चुके हैं। बाबू कुछ खा रहे हैं, इनका नाम है बाबू लाल। बाबू कालू भी है। गाड़ी थोड़ी सी आगे इधर कर दी है ऐसे। फिर हम यहाँ पे लगाएंगे टेंट। ठीक है, टेंट लगा के फिर देखते हैं। नहीं, गाड़ी यहीं रहेगी, गाड़ी में तभी एक टेंट लगेगा, गाड़ी वाला भी। ठीक है। यहाँ पे हमारा टेंट रेडी हो चुका था और देखिए रेडी होके ऐसा लग रहा था यहाँ पे। उसके बाद टेंट रेडी होने के बाद हम लोग चले गए पूरा कैंप साइट ऐसे ही घूमने के लिए। वॉशरूम वगैरह किधर है वो देखने के लिए। यहाँ पे इस तरह के टेंट भी बने हुए थे, वो भी बुक कर सकते हैं, बट हमें प्रॉपर कैंपिंग ही करनी थी टेंट वगैरह लगा के, इसलिए हमने वो सिर्फ साइड बुक की थी। और उधर दूसरी तरफ और ये आगे यहाँ पे फायरवुड्स रखी हुई हैं। अभी हम यहीं से वुड लेंगे और आग जलाएंगे। और इसी में आगे साइड में गेस्ट हाउस भी बना हुआ था, वहाँ पे भी वो भी बुक करके रुकने के लिए जाया जा सकता है। और ये हम आगे जा रहे हैं, ये देखिए चारों तरफ कितना अच्छा लग रहा है। और ये है वॉशरूम्स, इसी के अंदर शावर रूम है और वॉशरूम है। अभी मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। फिर ये इस तरफ ये बाथ टब था और यहाँ आगे थोड़ा सा सिटिंग अरेंजमेंट बना हुआ था। और ये स्पा के लिए था,
अगर आप स्पा बुक करते हैं तो उसके अंदर वो लोग उसकी सर्विस देंगे। अगेन इधर एक बाथ टब है इनका। और ये वॉशरूम के अंदर से यहाँ पे ये है शावर रूम, और ये एक और शावर रूम, और ये है टॉयलेट, और एक टॉयलेट और है सामने की तरफ। ये यहाँ पे भी एक वॉशरूम है, टॉयलेट है। और पूरा कैंप साइट घूमने के बाद हम लोग वापस आ गए खाना खाने के लिए। फिर हम लोगों ने बैठ के यहाँ पे खाना खाया। हम छोले, राइस, पूरियाँ और ये हलवा भी बनाया था, हलवा भी है। इस बार इतना ही बना के लाए हम। क्या दूँ, छोले? ये लीजिए। इस प्रॉपर्टी की जो ऑनर है उन्होंने हमें बताया था कि इसी प्रॉपर्टी में आगे जाके एक पॉन्ड भी है। तो खाना वाना खा के हम लोग चल दिए पॉन्ड की तरफ, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने बोला पॉन्ड पे चलते हैं, देख के आते हैं कैसा है, तो हम लोग चल दिए। भाई लोग आते हैं यहाँ ऐसी जगह पे शांति से बैठने के लिए, कुछ काम धाम नहीं करने के लिए, और बस बैठने के लिए शांति से। बट हम लोगों को शांति कहाँ है, कुछ ना कुछ काम ढूंढे ही रहते हैं। पॉन्ड पे चलो, पॉन्ड पे चलो, इतनी तेज़ धूप है यहाँ पॉन्ड पे, क्या करेंगे हम बैठ के। थोड़ी धूप कम हो जाती तब आते हैं। नहीं, हमारे पति देव पॉन्ड पे जाना है, पॉन्ड पे पहले इतनी तेज़ धूप में तपने के लिए पॉन्ड पे चले आए हैं हम लोग। चलिए बच्चे यहाँ पानी में आ गए, अब ये निकलने का नाम नहीं लेंगे। और पॉन्ड से वापस आते हुए हम लोग थोड़ी देर यहाँ पे बैठ गए, जहाँ सिटिंग अरेंजमेंट बना हुआ था, चेयर्स वगैरह लगी हुई थी। यहाँ बैठ के हमने थोड़ी वीडियोस बनाई, फ़ोटोज़ क्लिक करी। क्या बोला? और इसमें क्या बोला? क्या बोल रहे थे? छोटे छोटे गैया, छोटे छोटे ग्वाल। अरे वाह, वो गा रहा था। ओके। ये छोटी छोटी गैया गा रहे थे। This is amazing. This is not. Not amazing. अभी तो बोला। मैंने गलती से, मैं आपको छोड़ के गया नकली लेने के लिए। हाँ। और मैंने बहुत सारे नकली थे और टाइपिंग वाले नकली भी नहीं। ये टाइपिंग वाले नकली है। गुड। पता चला टूट गई। टूटे वाले लाए। नहीं बेटा, टूटे वाले वो नहीं, टूटे वाले चेयर। कौन से टूटे वाले? ये जो पापा जिस पे बैठने जा रहे हैं। ये हैं स्टार्टिंग वाले। ठीक है। अब इसको कौन जलाओगे? इससे चलाएंगे स्टार्टर को। इससे चलेगा स्टार्टर।
क्या है? आग। आग। और ये हम लाए हैं लकड़ी। ये भी। सुगु आपको चोट लग गई। वैसे टेंट ना हमें थोड़ा और तो गाइस ये वाला टेंट तो हमने लगा ही लिया था, अपना कार में भी लगा लिया हमने, जिससे कि अगर रात में बारिश वारिश आई, इसमें कुछ दिक्कत है तो हम कार में आराम से, कार के टेंट में कार में आराम से जा सकते हैं। देखिए इसके अंदर पूरा स्पेस है, ये देखिए। आओ बेटा वहाँ बैठे, चलो आओ फायर के पास बैठे, यहाँ जाओ, कम। कह रहे थे बेटा आप? और नानी का फोन। नानी को कर लेना ये फोन। आप बताओ तो आप क्या कह रहे थे? नानी का फोन। अभी आप कुछ कह रहे थे, क्या बोल रहे थे? नानी का फोन। नानी को करते हैं फोन, आप क्या कहते हैं? घर जाने को क्या बोल रहे थे? घर जाने को। यानी अच्छा लग रहा बाबू को? नहीं, कोई नहीं आवाज, मुझे आवाज से डर लग रहा था ना, तो मुझे घर जाना है। कौन सी आवाज से डर लग रहा है मेरे बाबू को? जो बिन बिन आवाज आ रही है ना, उससे डर लग रहा था, इसलिए घर जाने के लिए बोल रहा हूँ मैं। चलो घर। चलेंगे चलो घर। ओके। सुगु क्या दिख रहा है? सुंदर सुंदर तारे दिख रहे हैं। हाँ तारे दिख रहे हैं ना। छोटी छोटी नहीं छोटी छोटी तारे। मुझे अंदर जाना है। चल रहे बेटा, चल रहे हैं। सो गाइस हमने अंदर अपना सेटअप लगाया था, बेडशीट बिछाई थी पर हट गई। अब हम बस सोने जा रहे हैं अंदर। हाँ क्या हो गया? पहली बार टेंट में आए हैं, कैंप में। टेंट तो घर में है लेकिन आज कैंपिंग फर्स्ट टाइम आए हैं। चिब्बू बहुत हैप्पी है, बाबू बहुत हैप्पी है, पापा बहुत हैप्पी है। सुगु नहीं है। चिब्बू राजा बेटा है। हमने ये लाइट खरीदा, मोबाइल्स हैं और सब कुछ रेडी है। मज़ा आ गया। आज तो भुट्टा भी खाया था ना बाबू ने, कौन खाया था? आसमान के नीचे सोएंगे सुगु और ईशान। और हमने कवर कर दिया है, आसमान की ओस नहीं आएगी, लेकिन हाँ वेंटिलेशन अच्छा है, चार तरफ से वेंटिलेशन है। Do you mean 5? 1 2 3 ऊपर भी 4 5 नीचे एक बार वेंटिलेशन है, 6। वो तो हमने बंद कर दिया। अच्छा वो तो हम लोग जा रहे हैं अब सोने, बस अब हम सो ही रहे हैं। सब कुछ बंद करते हैं और देखते हैं अब हम कितनी देर में हमें नींद आएगी। सुगु को अभी स्टोरी सुननी है। सब कुछ बंद करके सुगु को स्टोरी सुनाते हैं। एक बार ईशान कैसा लग रहा है? ईशान को कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। लायन आई। मम्मा कुछ आ गया। 1:20। मम्मा कुछ आ गया। ईशान प्लीज कुछ नहीं है, तुम सो। ये कीड़ा छोटा सा है, कोई बात नहीं। कीड़ा, इतने सारे कीड़े ईशान वेट, बहुत ही डेंजरस हो सकते हैं। ये सो क्या है? मच्छर। गाइस अभी रात के बजे हैं 1:30 और हमें टेंट में से भाग के गाड़ी में आना पड़ा क्योंकि बारिश हो गई और बारिश इतनी तेज़ हो गई कि टेंट के अंदर पानी आ गया। तो हम जैसे तैसे भीगते भिगाते, गाड़ी वैसे टेंट और गाड़ी पास में ही थी तो फिर भी गाड़ी से टेंट में आए, हल्का फुल्का भीग गए। सुबह बेचारा नींद में, देखिए। सुबह हैप्पी हो जाओ। ये भाई बंद करो लाइट।
लाइट बंद करो। अब गाड़ी में सोते हैं। चलो वो तो शुक्र है कि गाड़ी में चलेगी नहीं हमारी। गाड़ी में है पीछे इतनी जगह कि हाँ हम लेट सकते हैं। बैटरी उसमें कम होती है। गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो हम कार में सोए फिर बारिश के बाद। गिर गया। ईशान कैसा लगा? मजा आ गया। मजा आया? अच्छा एडवेंचर हुआ? फर्स्ट एडवेंचर। इतना पीसफुल लग रहा है, इतना अच्छा लग रहा है। वाह, सुबह सुबह मज़ा ही आ गया। ऐसा लग रहा है अपने गांव में पहुंच गई। अपना गांव, मेरा गांव मतलब एमपी, मध्य प्रदेश, बैतूल डिस्ट्रिक्ट। फिर कैसा लगा आपको अभी तक का एडवेंचर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। मज़ा आ गया। बारिश में जो सामान उठा के भागे। बढ़िया था वैसे। अच्छा, ऐसा भी एक्सपीरियंस होना चाहिए, है ना? बहुत बढ़िया। या तो अगर टेंट में पानी नहीं आ रहा होता तो वो बहुत देर तक फिर वो गड़गड़ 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 सर पे एकदम ऐसा लग रहा था ना। सही था। चलो कोई बात नहीं। कोई बात हाँ। कोई बात हाँ। कैसे? बढ़िया लगा, मजा आया। टेंट यहाँ लगाना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए टेंट पर। अच्छा। ये और क्या है, सामने ही पानी है, टेंट लगाओ। तो ये पानी लेक जैसा नहीं है ना, पॉन्ड है छोटा सा। तो क्या हुआ, टेंट यहाँ और क्या पता यहाँ अगल बगल में जानवर आते हो पॉन्ड की वजह से पानी पीने रात में। तो क्या हुआ, आने दो। आंधे अपने जानवर का सो फाइनली हम पैकिंग कर रहे हैं। टेंट उठा दिया, टेंट हटा दिया। अभी गाड़ी वाला टेंट लगा हुआ है, हटाते हैं अभी उसको भी। सब सामान पैक कर रहे हैं। हमने सोचा था सुबह भी थोड़ी देर के लिए हम यहाँ आग लगाएंगे, लेकिन आग लग नहीं पाई। अच्छा, सुबह फिर बारिश हो गई इतनी, और अब हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। 10 बज गए ऑलरेडी, हमें 11 बजे तक चेकआउट करना है। बट बहुत अच्छा लगा, मज़ा आया। रात का भी बढ़िया था, बारिश में जो हमने एडवेंचर किया। सुबह भी। और सामान पैक करके हम लोग निकल गए। रास्ते में हम लोगों ने खाना खाया। खाना खा के हम लोग घर के लिए निकल गए, घर पहुंच गए। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तब मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।